पंजाबी स्टाइल गोभी का परांठा अगर इस तरीके से बनाएंगे, परांठे में से गोभी बाहर भी नहीं निकलेगी और ना ही गोभी का परांठा फटेगा। अच्छा, हमको सिखा रिया है। तो क्या करना है आपको, गोभी को क्रश कर लेना है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक मिर्च डाल के गोभी परांठे को बंद कर लेना है। चारों तरफ से अच्छे से बंद करेंगे, एयर बबल्स नहीं रहनी चाहिए। अच्छी तरह से बेलेंगे, इसको तवे पर सेकेंगे। सेकने के बाद इसको दही के साथ, बटर के साथ या देसी घी के साथ इसको सर्व कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।